मीटिंग खोड़ा
आसान हो जाता है। गुरु नानक पातशाह जी की बाणी शब्द
दो शब्द ने दोहां दा आपसी बड़ा नजदीकी संबंध है, रिश्ता है। वैसे मैं अर्ज करा इस शब्द दी विचार लई प्रेम ना ओ शब्द दूसरा तक कई बार पढ़े। इस बार जो कलकत्ते गए उत्थे एक वीर बड़े प्यार वाले गुरबाणी दी सोच विचार रखन वाले विचारवान एक दिन आके कोल बैठे ते कहन लगे ए शब्द दी मैं विचार सुनना चाहना। मैं आख्या भी ठीक, जिथे भी समय मिले हिंदी विचार करके आप कीर्तन साझा करांगे। कलकत्ते वापस आए उस हफ्ते अंदर ही वापस इधर आना से कश्मीर तो होके वापस आ गए। इंग्लैंड आदि बीमार हो गया तो पता है, खैर करो मैं उस विस्तार में ना जाऊंगा। ऐसा समय ना बन सकया कि इस शब्द साझा कर होना तक पहुंचावा। पिछले हफ्ते फिर फोन आ गया याद नहीं ले भी वो शब्द अजी रहा साढ़े को पहुंचा नहीं ता ये शब्द थोड़े न साझा कर रहा ये उत्थे भी पहुंचना। दो शब्द ने नाल भेद समझना है भी अक्सर दो शब्द ने दोहां दी बनतर इको है ते फर्क की है। दो लोड़ क्यों पई गुरु नानक पातशाह जी दे दो शब्द ने बिल्कुल नाल नाल। पहला शब्द है अमल तर धरती, इसको पहला शब्द गुरु नानक पातशाह जी है। अमल कर धरती बीज शब्दों का सच की आ बने तो दे पानी होए किसान ईमान जमाए लै इस दोजक मूड़े एव जानी। ते उस तो अगला शब्द यह है इत्थे है ए तन धरती उत्थे है अमल कर धरती इत्थे है तन धरती उत्थे है बीज शब्दों कर इत्थे है बीज कर्मा कर बिल्कुल नेड़े नेड़े उत्थे है बीज शब्दों कर इत्थे है बीज कर्मा कर उत्थे है सच की आप लिसदे पानी इत्थे है सल ओ पाओ सारे पानी सारे पानी उत्थे है होए किसान ईमान जमाए लै इत्थे है मन किसान हारे दे जमाए लै। पर बिल्कुल नाल नाल शब्दां दा मेल की जिन्ना चिर असीं खोद विच नहीं जावांगे सामने रख के नहीं परखांगे बाणी दी संगत उत्थे है होए किसान ईमान जमाए लै पिछ दो मूड़े इव जाने
ਇੱਥੇ ਹੈ ਮਨ ਕਿਸਾਨ ਹਰਦੇ ਜਮਾਏ ਲੈ ਇਹੋ ਪਾਵਸ ਪਦ ਨਿਰਵਾਣੀ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਦੋ ਹਿੱਸਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਸਮਝਣਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਸਾਨੂੰ ਰਸਤਾ ਮਿਲਦਾ ਉੱਥੇ ਵੀ ਕਿਸਾਨੀ ਦਾ ਮਸਲਾ ਹੈ ਕਿਸਾਨੀ ਕਰਕੇ ਕੋਈ ਫਸਲ ਪੈਦਾ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਜਮਾਉਣੀ ਹੈ ਪੈਦਾ ਕਰਨੀ ਹੈ ਪਰ ਉੱਥੇ ਹੈ ਇਮਾਨ ਜਮਾਇਲ ਹੈ ਇਮਾਨ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਰ ਧਰਮ ਨੂੰ ਇਮਾਨ ਜਮਾਇਲ ਹੈ ਧਰਮ ਨੂੰ ਤੇ ਗੁਰਮਤ ਮੁਤਾਬਕ ਧਰਮ ਹੈ ਕਿ ਸਗਲ ਧਰਮ ਹੈ ਸ੍ਰੇਸ਼ਟ ਧਰਮ ਹਰ ਕੋ ਨਾਮ ਜਪ ਨਿਰਬਲ ਕਰਮ ਉੱਥੇ ਧਰਮ ਹੈ ਕਿ ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਕਾ ਆਖੋ ਕਰਨ ਧਰਮ ਕੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਚ ਕਰਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਗਿਆਨ ਵਿੱਚੋਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਵੇ ਧਰਮ ਖੰਡ ਕਾ ਇਹੋ ਧਰਮ ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਕਾ ਆਖੋ ਕਰਮ ਧਰਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਸੋਝ ਵਿੱਚੋਂ ਗਿਆਨ ਵਿੱਚੋਂ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਕੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਕੀ ਤਿਆਗਣਾ ਹੈ ਕੀ ਗ੍ਰਹਿਣ ਕਰਨਾ ਕੀ ਬੋਲਣਾ ਕੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ ਕੀ ਖਾਣਾ ਕੀ ਨਹੀਂ ਖਾਣਾ ਕੀ ਜਪਣਾ ਕੀ ਨਹੀਂ ਜਪਣਾ ਗਿਆਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੁਲੰਗੇ ਧਰਮ ਖੰਡ ਕਾ ਇਹੋ ਧਰਮ ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਕਾ ਆਖੋ ਧਰਮ ਤੇ ਜਦੋਂ ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਵਿੱਚੋਂ ਲੰਘੇਗਾ ਉਹ ਨਿਰਮਲ ਹੋਏਗਾ ਉੱਥੇ ਗਲਤੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਉਦੋਂ ਧਰਮ ਫਿਰ ਝੂਠ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਦਾ ਇਸੇ ਲਈ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਸਗਲ ਧਰਮ ਮੈਂ ਸ੍ਰੇਸ਼ਟ ਧਰਮ ਹਰ ਕੋ ਨਾਮ ਜਪ ਨਿਰਮਲ ਕਰਮ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਗਿਆਨ ਵੀ ਚੁਣਾਂਗੇ ਸੋਝ ਨਾਲ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਗਿਆਨ ਗੁਰੂ ਹੈ ਗੁਰੂ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਦੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਵਿੱਚ ਫੈਸਲੇ ਹੋਏ ਨੇ ਇਸ ਲਈ ਉਹ ਧਰਮ ਨੇ ਇਸੇ ਲਈ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਸ਼ਬਦ ਨੂੰ ਬੀਜ ਬਣਾ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ ਇਹ ਉਹ ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਇਮਾਨ ਜੰਮ ਪਏਗਾ ਇਮਾਨ ਪੈਦਾ ਹੋਏਗਾ ਇਹ ਪਹਿਲੇ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਵਿਆਖਿਆ ਹੈ ਹੋਏ ਕਿਰਸਾਨ ਇਮਾਨ ਜਮਾਏ ਲੈ ਹੁਣ ਦੇਖਣਾ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਮਨੁੱਖ ਇਮਾਨ ਧਰਮੀ ਕਿਉਂ ਬਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਧਰਮ ਦੀ ਪਰਿਭਾਸ਼ਾ ਹੀ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਕਿਉਂ ਪੈਦਾ ਹੋਈ ਧਰਮ ਨੇ ਆਪਣਾ ਟਿਕਾਣਾ ਅੰਦਰ ਮਾਣਯੋਗ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸਥਾਨ ਕਿਵੇਂ ਬਣਾਇਆ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਤੇ ਯਕੀਨ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਧਰਮੀ ਹੈ ਉਹ ਰੱਬ ਦੇ ਨੇੜੇ ਹੈ ਉਹਦਾ ਪ੍ਰਭੂ ਨਾਲ ਮਿਲਾਪ ਦਾ ਹੱਕ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਧਰਮੀ ਧਰਮ ਕਰਮ ਮਨੁੱਖ ਕਰਦਾ ਹੀ ਇਸ ਲਈ ਹੈ ਰੱਬ ਦਾ ਮਿਲਾਪ ਹੁਣ ਅਗਲਾ ਸ਼ਬਦ ਆ ਗਿਆ ਉੱਥੇ ਹੁਣ ਇਮਾਨ ਨਹੀਂ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਬਹੁਤ ਫਰਕ ਕੀ ਹੈ ਉੱਥੇ ਹੈ ਹੋਏ ਕਿਰਸਾਨ ਇਮਾਨ ਜਮਾਏ ਲੈ ਅਗਲਾ ਸ਼ਬਦ ਆ ਗਿਆ ਵੀ ਜੇ ਤੂੰ ਇਮਾਨ ਪੈਦਾ ਕਰ ਲੈ ਤਾਂ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰ ਹੁਣ ਮਨ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਬਣ ਜਾਏਗਾ ਮਨ ਕਿਸਾਨ ਬਣੇਗਾ ਤੇ ਹਰ ਹਿਰਦੇ ਜਮਾਏਗਾ ਰੱਬ ਅੰਦਰੋਂ ਪੈਦਾ ਹੋਏਗਾ ਉੱਥੇ ਇਮਾਨ ਅੰਦਰੋਂ ਪੈਦਾ ਹੈ ਇੱਥੇ ਰੱਬ ਅੰਦਰੋਂ ਪੈਦਾ ਹੈ ਹਰੀ ਪੈਦਾ ਹੈ ਦੋਵਾਂ ਦਾ ਫਰਕ ਪੈ ਗਿਆ ਉੱਥੇ ਹੈ ਇਮਾਨ ਜਮਾਏ ਲੈ ਇੱਥੇ ਹਰ ਹਿਰਦੇ ਜਮਾਏ ਲੈ ਦੋਵਾਂ ਦਾ ਫਰਕ ਪੈ ਗਿਆ ਬਟ ਇੱਕੋ ਹੈ ਉੱਥੇ ਇਮਾਨ ਪੈਦਾ ਕਰ ਪਹਿਲੀ ਸਟੇਜ ਇੱਕ ਘਰ ਬਣਾ ਰੱਬ ਦਾ ਇਮਾਨ ਪੈਦਾ ਕਰ ਤੇਰੇ ਕਰਮ ਸੁੱਚੇ ਹੋ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਮਨ ਜਿਹਦਾ ਜਿਹੜੇ ਕਰਮ ਸੁੱਚੇ ਵਾਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਹੈ ਉਹ ਫਿਰ ਅੰਦਰੋਂ ਹਰੀ ਨੂੰ ਜਨਮ ਦਿੰਦਾ ਤੇਰੇ ਅੰਦਰੋਂ ਰੱਬ ਪ੍ਰਗਟ ਹੁੰਦਾ ਲੋ ਇੱਥੋਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਹੋਰ ਸਮਝਣ ਵਾਲੀ
दो शब्द इनका मतलब ईमान भी कि तू बाहर नहीं मिल रहा अंदरों पैदा करना पैदा रब भी कि तू बाहर नहीं मिल रहा अंदरों प्रगट करना पैदा एक चीज इन्हों दो शब्दों के सुमेल बिचों लभ गए उत्थे भी ईमान अंदरों पैदा करना है ਸਾਡਾ ਦੁਕਾਨ ਲੱਗਦਾ ਕੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਇਮਾਨ ਬਾਹਰੋਂ ਪਾਲਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡਾ ਧਰਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਬਾਹਰ ਦਾ ਹੈ ਰਾਤ ਵੀ ਇੱਕ ਐਸਾ ਹੀ ਸੰਬੰਧਿਤ ਸ਼ਬਦ ਸੀ ਬਾਬਾ ਕਬੀਰ ਜੀ ਦਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲੇ ਸਲੋਕ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਗੰਗਾ ਪੀਰ ਜੋ ਘਰ ਕਰੇ ਪੀਵੇ ਨਿਰਮਲ ਨੀਰ ਆ ਜਿਹੜੀ ਬਾਹਰਲੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਚਲਦੀ ਹੋਈ ਗੰਗਾ ਦਰਿਆ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਨਾ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜੇ ਤੂੰ ਇਹਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਘਰ ਬਣਾ ਲੈ ਕਦੀ ਕਦਾਈ ਆ ਕੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨੇ ਨਹਾਉਣਾ ਤਾਂ ਕਿਤੇ ਰਹਿ ਗਿਆ ਗੰਗਾ ਤੇ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਨੇ ਤਾਂ ਕਿਤੇ ਰਹਿ ਗਿਆ ਜੇ ਤੂੰ ਉੱਥੇ ਘਰ ਹੀ ਪਾ ਲੈ ਤੇ ਉੱਥੋਂ ਦਾ ਹੀ ਦਿਨ ਰਾਤ ਪਾਣੀ ਪੀਵੇ ਕਦੀ ਕਦੀ ਜਲ ਜਾ ਕੇ ਪੀਣ ਦੀ ਬਜਾਏ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਬਿਨਾਂ ਹਰ ਭਗਤ ਨਾ ਮੁਕਤ ਹੋਏ ਇਹੋ ਕਹਿ ਰਵੇ ਕਬੀਰ ਸਾਫ ਕਰਨ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਕਹਿੰਦਾ ਮਤਲਬ ਗੰਗਾ ਮੈਲੀ ਕਿੰਨੇ ਕੀਤੀ ਉਸ ਗੰਗਾ ਤੋਂ ਤੂੰ ਤੂੰ ਪਵਿੱਤਰਤਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਜਿਹੜੀ ਗੰਗਾ ਆਪ ਮੈਲੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਬਾਹਰਲੀ ਹੈ ਨਾ ਇਸ ਲਈ ਮੈਲੀ ਹੋਏਗੀ ਮੇਲਾ ਮਲਤਾ ਇਹ ਸੰਸਾਰ ਸੰਸਾਰ ਦੀ ਹਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਮੈਲੀ ਹੋਏਗੀ ਸਮੇਂ ਨਾਲ ਮੈਲੀ ਹੋਏਗੀ ਬੇਸੰਭਾਲ ਹੋ ਕੇ ਮੈਲੀ ਹੋਏਗੀ ਮੇਲਾ ਮਲਤਾ ਇਹ ਸੰਸਾਰ ਅਗਲੀ ਲਾਈਨ ਅੰਦਰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਇੱਕ ਹਰ ਨਿਰਮਲ ਕਿਉਂ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਬਾਹਰ ਤੇ ਅੰਦਰ ਦਾ ਫਰਕ ਵੀ ਇਸ ਦੋ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੀ ਸੁਮੇਲ ਵਿੱਚੋਂ ਲੱਭਣ ਗਏ ਰੱਬ ਕਿਉਂਕਿ ਅੰਦਰ ਰਹਿੰਦਾ ਰੱਬ ਅੰਦਰ ਸੰਸਾਰ ਜਿਹੜਾ ਮੈਲਾ ਮਹਤਾ ਹੈ ਸੰਸਾਰ ਇੱਕ ਹਰ ਨਿਰਮਲ ਜਾਂ ਤਾਂ ਅੰਤ ਨਾ ਪਾਰ ਉਹ ਮੈਲਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਲਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਇਸ ਲਈ ਇੱਕ ਗੱਲ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਪਏਗੀ ਕਿ ਰੱਬ ਦੇ ਮਿਲਾਪ ਲਈ ਤੈਨੂੰ ਰੱਬ ਦੇ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਲਈ ਤੈਨੂੰ ਅੰਦਰ ਜਾਣਾ ਪਏਗਾ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਬਾਹਰੋਂ ਰੱਬ ਪਾ ਰਿਹਾ ਮੰਦਰਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਠਾਕੁਰ ਦੁਆਰਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਦੇਵਸਥਾਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਡੇਰਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਪਰ ਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬਾਹਰੋਂ ਤਾਂ ਪ੍ਰਗਟ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਅੰਦਰ ਅੰਦਰੋਂ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰ ਇਹ ਦੇਖਣਾ ਹੀ ਅੰਦਰੋਂ ਜੋ ਗੁਰੂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਤਾਂ ਬਾਹਰ ਢੂੰਡਣ ਤੇ ਛੋਟ ਪਰੇ ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਪਾ ਗਿਆ ਸਾਂ ਰੱਬ ਨੂੰ ਮੈਂ ਰੱਬ ਨੂੰ ਢੂੰਡ ਰਿਹਾ ਸਾਂ ਬਾਹਰ ਤੇ ਗੁਰੂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਬਾਹਰ ਕਿਉਂ ਢੂੰਡਦਾ ਫਿਰਨਾ ਬਾਹਰ ਢੂੰਡਣ ਤੇ ਛੋਟ ਪਰੇ ਗੁਰ ਘਰ ਹੀ ਮੰਗੇ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਅੰਦਰੋਂ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ ਹੈ ਇਸੇ ਲਈ ਇਮਾਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਆ ਵੀ ਅੰਦਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਇਮਾਨ ਤੈਨੂੰ ਅੰਦਰੋਂ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਪਰ ਮਨੁੱਖ ਨੇ ਇਮਾਨ ਬਾਹਰ ਬਣਾ ਲਿਆ ਖਿਆਲ ਕਰਿਓ ਬਾਹਰ ਦਾ ਇਮਾਨ ਕੇਵਲ ਭੇਖ ਬਣ ਕੇ ਰਹਿ ਗਿਆ ਬਾਹਰੋਂ ਧਰਮੀ ਬਣਨ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਕੱਪੜੇ ਉਹ ਜੇ ਪਾ ਲਏ ਕਿਸੇ ਨੇ ਗੋਲ ਪੱਗ ਬਣ ਲਈ ਕਿਸੇ ਨੇ ਦੁਬਾਲਾ ਪਾ ਲਿਆ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨੀਲੇ ਕੱਪੜੇ ਪੱਗ ਬਣ ਲਈ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨੀਲੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾ ਲਏ ਕਿਸੇ ਨੇ ਪੀਤੰਬਰ ਬਣ ਗਿਆ ਕੋਈ ਸਿਤੰਬਰ ਬਣ ਗਿਆ ਸਿਤੰਬਰ ਦਾ ਮਤਲਬ ਚਿੱਟੇ ਕੱਪੜਿਆਂ ਵਾਲਾ ਪੀਤੰਬਰ ਦਾ ਮਤਲਬ ਪੀਲੇ ਕੱਪੜਿਆਂ ਵਾਲਾ ਨੀਲੰਬਰ ਦਾ ਮਤਲਬ ਨੀਲੇ ਕੱਪੜਿਆਂ ਵਾਲਾ ਸਾਰੇ ਸ਼ਬਦ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਪੀਤੰਬਰ ਬਣਿਆ ਕੋਈ ਸਿਤੰਬਰ ਬਣਿਆ ਕੋਈ ਨੀਲੰਬਰ ਬਣਿਆ ਵੱਖਰੇ ਵੱਖਰੇ
ਲੰਗਰ ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾ ਕੇ ਧਰਮੀ ਬਣ ਗਏ। ਪਰ ਖਿਆਲ ਕਰੋ ਗੁਰੂ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਉਹਨਾਂ ਕੱਪੜਿਆਂ ਨਾਲ ਤੇ ਵਸਤਰਾਂ ਨਾਲ ਤੂੰ ਧਰਮੀ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਿਆ। ਉਹਨੂੰ ਭੇਖ ਤਾਂ ਆਖਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਭੇਖਧਾਰੀ ਭੇਖ ਕਰ ਕਰਕੇ। ਨਤੀਜਾ ਇਹ ਨਿਕਲਿਆ ਕਿ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਭੇਖ ਤੇ ਆਖ ਲੋਤੇ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਭੇਖ ਤੇ ਆਖ ਲੋਤੇ। ਉਸਦਾ ਕਾਰਨ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਨਾ ਸਮਝਣਾ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਭੇਖ ਤੇ ਆਖ ਲੋਤੇ, ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਭੇਖ ਬਣਾ ਲਿਆ। ਅੱਜ ਭੇਖਾਂ ਦਾ ਟਕਰਾਓ ਹੈ, ਅੱਜ ਸਖਤੀ ਨਾਲ ਵੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਭੇਖ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਧਰਮ ਨਹੀਂ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਧਰਮ ਤਾਂ ਭੇਖ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਧਰਮ ਭੇਖ ਨਹੀਂ। ਪਿਛਲੇ ਦਿਨਾਂ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਮਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੁਬਈ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਆਇਆ ਸੀ, ਮੈਂ ਅੱਜ ਉਸ ਵਿਸਥਾਰ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਗੱਲ ਦੇ ਵਿਸਥਾਰ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਸ਼ਬਦ ਦੀਆਂ ਦੋ ਲਾਈਨਾਂ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕਰ। ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸ਼ਬਦ ਹੈ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਹੇ ਲੋਕੋ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਸੁਹਾਗਣੀ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਸੂਹਾ ਵੇਸ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਭੇਖ ਸੂਹਾ ਵੇਸ ਹੁੰਦਾ, ਜੇ ਉਹਨੇ ਕੱਪੜੇ ਸੂਹੇ ਰੰਗ ਦੇ ਪਾਏ ਹੋਣ ਤੇ ਲੋਕ ਸਮਝਦੇ ਨੇ ਇਹ ਸੁਹਾਗਣੀ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਵੇਸ ਬਣਾ ਲਿਆ। ਤੇ ਗੁਰੂ ਨੇ ਬਾਣੀ ਅੰਦਰ ਹੀ ਖਿਆਲ ਦਿੱਤਾ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਲੋਕਾਂ ਵੇ ਹੇ ਲੋਕੋ, ਮੈਂ ਸੂਹ ਵੀ ਸੂਹਾ ਵੇਸ ਕਰੀ, ਮੈਂ ਸੂਹਾ ਵੇਸ ਪਾ ਲਿਆ। ਪਰ ਸੂਹਾ ਵੇਸ ਪਾ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਮੇਰਾ ਪ੍ਰੀਤਮ ਸੂਹੇ ਵੇਸ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧ ਨਹੀਂ ਜੋੜਨਾ, ਉਹ ਤਾਂ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਉਹਦੇ ਹੁਕਮ ਵਿੱਚ ਉਹਦੇ ਲਈ ਆਪਾਂ ਸਮਰਪਣ ਕਰਨ ਵਿੱਚ ਦੀ ਥਿਊਰੀ ਤੇ ਜਾਵਾਂਗੇ ਤਦ ਮਿਲਾਪ ਹੋਣਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਲੋਕਾਂ ਵੇ ਹੋ ਸੂਹ ਵੀ ਸੂਹਾ ਵੇਸ ਕਰੀ, ਪਰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਵੇਸੀ ਸੌ ਨਾ ਪਾਈਏ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਸ ਰਹੀ। ਗੁਰਮਨ ਦੀ ਲੜਨ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਨੂੰ ਸਮਝ ਕੇ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਦਾ ਰਸਤਾ ਬਣਾਈਏ, ਭੇਖ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਾਈਏ। ਅੱਜ ਸਿੱਖੀ ਵੀ ਇੱਕ ਭੇਖ ਬਣ ਕੇ ਰਹਿ ਗਈ, ਤੇ ਗੁਰੂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਲੋਕਾਂ ਵੇ ਹੋ ਸੂਹ ਵੀ ਸੂਹਾ ਵੇਸ ਕਰੀ, ਵੇਸੀ ਸੋ ਨਾ ਪਾਈਏ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਸ ਰਹੀ। ਅਗਲੀ ਲਾਈਨ ਪੜ੍ਹੋ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਨਾਨਕ ਤਿੰਨੀ ਸੋ ਪਾਇਆ ਜਿੰਨੇ ਗੁਰ ਕੀ ਸਿੱਖ ਸੁਣੇ। ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਉਪਦੇਸ਼ ਸਰਵਣ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਉਸ ਉਪਦੇਸ਼ ਤੇ ਚੱਲਦਾ ਸਿੱਖ, ਉਹ ਹੈ। ਸਿਰਫ ਕੱਪੜੇ ਪਾਉਣ ਨਾਲ ਨਹੀਂ, ਨੀਲੰਬਰ ਤੇ ਸਪੰਬਰ ਬਣਨ ਨਾਲ ਨਹੀਂ, ਗੋਲ ਪੱਗ ਤੇ ਦੁਮਾਲਿਆਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ। ਨਾਨਕ ਤਿੰਨੀ ਸੌ ਪਾਇਆ ਜਿੰਨੀ ਗੁਰ ਕੀ ਸਿੱਖ ਸੁਣੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸਿੱਖਿਆ ਨੂੰ ਧਾਰਨ ਕੀਤਾ। ਇਸ ਲਈ ਆਪਾਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ, ਸੋ ਸਿੱਖ ਸਖਾ ਬੰਧਪ ਹੈ ਭਾਈ, ਜੋ ਗੁਰ ਕੇ ਭਾਣੇ ਵਿੱਚ ਆਵੇ। ਗੱਲ ਤੇ ਉਹ ਸੀ ਪਰ ਉਹ ਬਣੀ ਨਾ, ਅਸੀਂ ਖਲੋ ਗਏ ਬਾਹਰ ਤੇ, ਬਾਹਰ ਬਣਨਾ ਸੀ ਭੇਖ, ਕਿਉਂਕਿ ਤਨ ਤੇ ਤਾਂ ਭੇਖ ਹੀ ਬਣਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਗੁਰੂ ਨੇ ਇਸੇ ਲਈ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਸਮਝਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਜੇ ਤੂੰ ਧਰਮੀ ਬਣਨਾ ਤਦ ਵੀ ਤੈਨੂੰ ਅੰਦਰੋਂ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਫਸਲ ਉਗਾਉਣੀ ਪੈਣੀ ਹੈ, ਪੈਦਾ ਕਰਨੀ ਪੈਣੀ, ਬਾਹਰੋਂ ਮੁੱਲ ਨਹੀਂ ਖਰੀਦੀ ਜਾਣੀ, ਬਾਹਰੋਂ ਮੁੱਲ ਨਹੀਂ। ਆ ਜਿੰਨਾ ਭੇਖ ਹੈ ਨਾ, ਮੁੱਲ ਖਰੀਦਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਮੁੱਲ ਖਰੀਦਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਇੱਕ ਬਾਣੀ ਜਿਹੜੀ ਮੁੱਲ ਨਹੀਂ ਖਰੀਦੀ ਜਾ ਸਕਦੀ। ਅਸੀਂ ਭੁਲੇਖੇ ਵਿੱਚ ਹਾਂ ਕਿ ਖੌਰੇ ਅਸੀਂ ਬਾਣੀ ਕੋਈ ਵੇਚ ਵੀ ਸਕਦਾ ਤੇ ਕੋਈ ਬਾਣੀ ਖਰੀਦ ਵੀ ਸਕਦਾ। ਰਾਤ ਵੀ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਆਏ ਸਨ ਕਿ ਪੈਸੇ ਦੇ ਕੇ ਅਖੰਡ ਪਾਠ ਕਰਾਉਣਾ ਇਹ ਬਾਣੀ ਖਰੀਦਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਬਾਣੀ ਖਰੀਦੀ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੀ। ਇੱਥੇ ਵੀ ਲਫ਼ਜ਼ ਰਾਤ ਵਾਲੇ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੇ ਕਿ ਗੰਗਾ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਬਹਿਣ ਨਾਲੋਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਹਰ ਵਾਲੀ ਗੰਗਾ ਹੈ ਉਹਨੇ ਤੈਨੂੰ ਪਵਿੱਤਰ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਉਸ ਨਾਲੋਂ ਚੰਗਾ ਹੈ, ਅਗਲੀ ਲਾਈਨ ਆਈ ਸੀ ਕਿ ਮਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਕਬੀਰ, ਮਨ ਨਿਰਮਲ ਭਇਆ ਜੈਸਾ ਗੰਗਾ ਨੀਰ। ਗੰਗਾ ਦੇ ਪਵਿੱਤਰ ਪਾਣੀ ਜਿਹਨੂੰ ਤੂੰ ਸਮਝਣਾ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਵਰਗਾ ਮਨ ਬਣਾਵੇ। ਜਿੱਥੇ ਤੂੰ
बस कुछ करना है उसके वर्गा मन बना लै, क्योंकि अंदरों पैदा होना बारों तो होना नहीं। इसलिए इतने हूँ देखना यह दो शब्दों में बखरीवा की पाया ने कहते ने आ ईमान भी अंदरों पैदा कर। पहले पहला शब्द कोई किसान ईमान जमाए, फिर उन अगला शब्द कह लगे जिस दिन तेरे अंदर ईमान जम पिया, तू ईमानदार हो गया, धर्मी हो गया, उस दिन फिर तेन अगले पड़ा ते पहुंचांगे। हुण एक मन किसान हर हृदय जमाए लै, मन तो पुत्र हो गया गंगा वर्गा, धर्मी हो गया, ईमान जम पिया। हुण उस मन नूं हुक्म आया अंदरों हरी नूं पैदा कर, प्रगट कर, वह भी तेनों बाहरों नहीं मिलना। रब किसे दरबार अंदर किसे तीर्थ ते किसे स्थान ते नहीं मिलता। मन किसान हर हृदय च महिल है, इस शब्द की ये तुलसी हरी नूं हृदय चो प्रगट कर, हृदय चो प्रगट कर। इहो पावस पद निर्माणी लगे जे तू संसार जिवें संसार अंदर जीवन बिता रहे हैं इस तरह का जीवन व्यर्थ हो रहा है। काहे गर्भ समूढ़े माया पिरस तो सगल कलित्र माता तेरे होए ना सिखाया। ये चीजा नाल जानू वालिया ने जिन्हां ते जीवन गुजार रहे हैं जी की करा। कह लगे आ मैं तेनू रब दे प्रगट करन दी एक युक्ति किरसाणी दसना। बिखे विकार दुष्ट किरखा करे, जेडे विकार रूपी जहर दुष्ट तेरे अंदर ने उन्होंने किरखा कर गोडी कर। पिछले दिन भी तरफ लाए सन गोभी करनी सब तो औखी है किसानी बिच, बाकी काम एक अंजान जिन्हों नहीं पछाण किसानी दी वह भी कुछ दिन कर सकता है। ते मैं कीती सी एक गोभी करना वह काम है जिन्हें बच्चे एक एक बूटे की पछाण होनी चाहिए किसान नू। किसान का मतलब है जी तुसी बीज तो आखिर एक पाया तो उत्थे सैकड़े होर नदीन पैदा हो गए ने, भी है अनेक तरह दसलों ने ले है कंडे ने बहुत कुछ पैदा हो जाता है, पखड़ा पैदा हो जाता। तो गोडी करन का मतलब है तू अपने लोड़ के बूटिया संभाले, तो बेलोड़े बूटे जेड़े तेरी फसल को खराब कर रहे हैं कल तेनों फसल फिर वढ़न वेले भी परेशानी आनी है, घर में ले जाने वाले वेले भी शामिल हो जाने, उन्होंने बूटिया कड के सुट। और ये भी देखना है कि पैदा होया हो मर्जी का बूटा तो एक है जिंदा मैं बीज पाया, तो जेड़े अपने आप पैदा हुए ने जेड़े मेरे बीज के रस्ते में रुकावट ने वो एक नहीं कही रही अज सारी जिंदगी हो गई। गुणा की संभाल से अवगुणा कढ़ना है, अवगुण बहुते हमारे अवगुण बहुत बहुत जीवन अंदर विकार अवगुण ज्यादा ने गुण थोड़े ने, इसलिए गोडी कढ़ना की है कि जीवन विच्चों गुणा की संभाल करनी ते अवगुणा वेख वेख के सोच सोच के पछाण पछाण के कढ़ना। कह लगे बिखे बेकार दुष्ट किरखा कर ले, इनकी गोडी कर ले, इन तब आत्माएं होए ते आई, इन्हों कढ़ के इन्हों त्याग के इन्हों छड़ के आत्मा प्रभु नाल जोड़े। ते जे आके झूठ भी बोली जावे जपजी साहब का पाठ भी करी जावे की फर्क पैंदा। कह लगे इन तब आत्मा होए ते आई, कहन लगे जिस दिन इनू तज के आत्मा प्रभु नाल जुड़ेगी ना वो ऐसा जप तप संयम होएगा तेरे जीवन दी फसल दा राखी करन दा। गुरु साहब ने आख्या गुरु का शब्द रखवारे
चौकी जो गिर्द हमारे जब तब संयम होए जब राखे तमल बिग सह मद अश्रमाई। जिस दिन ओ जब तब संयम बन के तेरे जिस तेरी फसल दी राखी करने के उस दिन अंदर ला कमल खिड़ पाएगा। और अकेली लाइन समझनी है कहने लगे 20 सप्ताह रो बासुरो संग्रह। 20 का मतलब 20, सप्ताह का मतलब 7, 27 नक्षत्र होते महीने विच। ते दूसरे पासे 27 सिमरतियां भी क्योंकि उस वक्त के ग्रंथ एहो ही सन। उस वक्त के ग्रंथा का जिक्र आना सी जिन्हों धर्म ग्रंथ आ उस वक्त धर्म ग्रंथ एहो ही सन। लगे भावे कोई 27 सिमरतियां पढ़े ते दिन रात पढ़े भावे कोई 10 दे मतलब 6 ते 4 वेद 6 शास्त्र 10 18 पुराण भावे कोई 10 6 4 शास्त्र ते वेद पढ़े भावें कोई 6 शास्त्र पढ़े भावें कोई 18 पुराण पढ़े भावें 27 सिमरतियां पढ़े पर उनके मन अंदर एक लालसा होवे कि मैं इन्हें चो केवल ते केवल रब ढूंढना है। ढूंढ की इको ढूंढ होवे हमारे एक है हरी हरी आन अवल से जान ना करी मैं और किसी को नहीं जानता। जिस ग्रंथ विचों सानू प्रभु का मिलाप ना मिले देवी देवतियां दा ते होर चीजां दे इतिहास साखियां कहानियां जिन्हें गुरु ने बाणी विच बार बार आख दिता कहन लगे कथा कहानी वेदी आनी पाप पुण दुख विचार दे दे लेना ले ले देना नरक सुरग अवतार एहो ही कहानियां होन कहंदे उन्हें ना कोई फायदा नहीं। मन अंदर एक पवित्र लालसा रख के कोई धर्म ग्रंथ ओ है जिंदे विचों रब दी गल मिले। आप सवेले दे पाठ विच भी एक लाइन पढ़ने हैं बाबा जे कर करते कीरत होए सो कर राख वडाई तोई। जिस सिद्धांत रूपी घर विच करते दी कीरती है केवल रब दी गल है ओदियां सिफतां ने। जिस संगत गुरु ने संगत विचे कह दिता जिथे जिस संगत विच रब दी गल है सत्संगत कैसी जानिए जिथे एको नाम खाइए हमारे एक है हरी हरी। कहन लगे उस वक्त दे ग्रंथां दा जिक्र करके कहन लगे जे कोई 20 सप्ताह रो बासुरो संग्रह है 3 खोड़ा नितकाल सारे अपना सारा जीवन तीनों ही अवस्था जिहड़ियां ने ताल नू मौत नू याद रख दिया के पता नहीं किस वेले आ जानी है मैं अपने जीवन का सफर सफल कर रहा। 3 खोड़ा भाव 3 अवस्था जीवन दे जोबन जवानी बचपन ते बुढ़ेपा 3 खोड़ा नितकाल सारे। कहन लगे जेकर 10-18 मैं अपरंपर जीने 4 वेद 6 शास्त्र 18 पुराणा विच भी इको अपरंपर प्रभु नू देखने की कोशिश करे आखे जे इत्थे ए है तो मेरा ग्रंथ है जे इत्थे ए नहीं तो मैं कथा कहानियां नू की करना है। अज भी सानू इस विश्वास ते गुरु रखता है कहिंदा ओ भलिया जिस थां ते रब दी गल कोई नहीं अकाल दी थां काल पूजिया जांदा है साडा मकसद भी इहो ही ते जेड़ा ग्रंथ आरंभ भी अकाल पुरख तो हुंदा है एक ओंकार तो हुंदा शुरू हुंदा है अखीर ते भी आखदा नानक नाम मिले ता जीवां तरमन थीवे हरिया। कहन लगे जिथे केवल रब दी गल है जी जे कोई उथे ओनू पालदा है निरंकार नू पालदा है तो फिर विश्वास करे कहे नानक एव एक तारे फिर वो एक
अकाल पुरख जिंदी सारी जिंदगी विच ढूंढ हुई है, हर दिशा विच ढूंढ हुई है, जीवन दे हर कर्म विच ढूंढ हुई है, जिन्हों प्रगट करन लई सारी ए जीवन दी किरसानी कीती गई है, जी ओ फिर मालिक प्रगट हो के तेनू बहु फड़ लेगा ते किनारे लगाएगा, अंदरों प्रगट होएगा, बाहरों नहीं। निरंकार ने अंदरों प्रगट होना है ते गुण रूप होके प्रगट होना है, किसी पत्थर की मूर्ति बन के प्रगट नहीं होना। गुरु यो गल समझाना चाहते ने ते कहते ने पहले शब्द विच मैं तेनों ईमान घर बनाना सिखाया कि किवें प्रगट कर, ते हुण इस शब्द विच मैं तेनों उस घर विच बैठन वाला निवास करन वाला स्थानिया अकाल पुरख हरी नूं प्रगट करन दा तरीका दसना। ते गुरु नानक कहते ने मन की निशान, मन की निशान हर दे किसानी करनी पैंदी, कितों खरीदिया नहीं जांदा, ते रब भी अंदरों प्रगट होना है। किसे धर्म स्थान अखवाण वाले ऐसे टिकाने भावें वो मस्जिद है, भावें मंदिर है, भावें गुरुद्वारा है, भावें ठाकुर द्वारा है, उत्थों रब विकदा नहीं मिलना। गुरु ने क्यों आख दिता कंचन से उपाय नहीं तोर, मन दे राम लिया है बोल, तो मन दा सौदा है। जिहड़ी चीज तेरे अंदरों प्रगट होनी है वह है धर्म, जिहड़ी चीज तेनों अंदरों पैदा करनी पैंदी है वह है रब अकाल पुरख। एक चीज दूजा ये कि केवल भेख बाहरों हो सकता है, धर्म बाहरों नहीं हो सकता। जिन्नी देर असी भेख की पूजा कर रहे हैं उन्नी देर जीवन निरारथ बिता रहे हैं। अज वो भेख शब्द साढ़े ते भी आयद होने लग पिया है, जे कभी है कौड़ी सच्चाई। कई बार कहेंगे सानू लोग खुरब जी बाणी दे विरोध नहीं, बाणा वो है जिहड़ा श्री गुरु गोबिंद साहब की बाणी दे अनुकूल सतगुरु आख रहे ने भरिया पहनना जितपत परमेश्वर फिर नांगे नहीं थी बिना। गुरु नानक पातशाह जी ने आख दिता अपनी रचना तो भलिया खा ओ जिंदे नाल जित खा दे तन पीड़ी है मन में, कहन लगे भैन ओ जित पह दे तन पीड़ी है मन में, चले बेकार ओ छड़ दे। और मजबूरन एक गल सिख रहत मर्यादा बनाने वालों भी कहनी पई कि ड्रेस की है सिख की, पढ़ लो लिखा हो सिख की ड्रेस की है, उत्थे लफज ने दस्तार ते कशहरा जरूरी है और कोई पाबंदी नहीं, पढ़ लो। सिख मर्यादा भी पढ़ लो, उनके चुनाव मजबूर कुछ गल् कर जो गल कल जवाब दे होना सी लिखा हुआ है। सिख की ड्रेस विच की है दस्तार ते कशहरा जरूरी है,
उस तो बिना होर कोई पाबंदी नहीं उस लफ्ज़ ने, क्योंकि दस्तार साड़ी जरूरत है। जिन्हें केस रखने ने उन्हें केसों की संभाल हर एक चीज वह दस्तार के रूप में है। तो कशहरा जीवन का जरूरी पड़ता है, बाकी जीवन के अंग किसी वक्त नगन होंगे ने तो उनकी मजबूरी भी हो सकती है। एक कशहरा ऐसा है, ऐसे अंगन के नाल संबंध रखता है जिंदा जिंदा टकना साडा शर्म शर्म धर्म है। इसलिए सभी मर्यादा में भी गल आ कि ये दो चीज़ा जरूरी ने, बाकी तुसी अपनी पर अज अज साड़ी हालत है जे किसी ने पेंट पाई हुई है उन्होंने कहेंगे जी ये हम कीर्तन नहीं कर सकता। पहले के याद है इतने अपने नज़दीक शहर है पार की जिते हों पिशौरा सिंह डिट्रायट पिशौरा सिंह हों ने बड़ी ऐसे माहौल बनया उन्होंने अकाल तख्त पेशी साध लिया गया। उन्हें अपनी जबान दसिया वो इतने प्रोफेसर से वो इतने पेश होया उनका फर्ज बनता पेश होया उन्हें पेंट पाई हुई सी कह लगे जो मैं अंदर जान लगन मैं दरवाजे से रोक लिया गया हो सरदार जी तू पेंट पा के जथेदार के सामने पेश नहीं हो सकता पेंट ला कहते मैं बड़ा हैरान इनकी अपनी जीवन बैठा है असल हूँ कैलीफोर्निया यूनिवर्सिटी गया उन्हें अपनी जबान सुनाया कह जी मैं हैरान हो गया भी मैंने हूँ कहते पेंट ला ता तू अंदर जा सकना कि जिहड़ा पेंट लवे पेंट वाले बंदे ने साढ़े तस्त चलो पजामे लंबे कुर्ते पाए होंगे सू पजामा लाने भी पाते कुर्ते लंबे पर पेंट वाले हमेशा छोटिया कमीजा पाते उन्होंने लिखते नहीं होंगे मैं बड़ी मुश्किल फस गया पर कह नहीं तू अंदर ही नहीं जा सकता जो तू पेंट ना लाए मजबूर मैं वह कहता अकाल तख्त उ दरबार साहब परिक्रमा में पेंट लाने पी तो मैं जोकर बना के अंदर भेजा उची मेरी कमीज पहले पहले मैं अमृतधार जसा इस वास्ते मैं कशहरा पाया है जो कशहरा ना ना हों तो मेरे लिए होर पा कह लगा मैं अमृतधार जसा इसलिए कशहरा पाया हुआ चलो पेंट ला दी पर जो मेरे कपड़िया की मेरे ड्रेस की आदत हुई कह देगा मैं जोकर बन के अंदर पेश आया। सो मेरे कहने मतलब गल मैं तुम हड बीती सुना गया ये गल् सानू जागृति में शामिल करके सोचनिया पैनगियां कि किवें असी धर्म कमा रहे हैं कि वो ही भेख साढ़े जीवन का हिस्सा तो नहीं बन गया बन गया है। वो लोग जेडे पेंट पा के कम्मा ते जांदे ने उदों वो धर्मी नहीं होंदे उदों सिख नहीं होंदे पर जदों गुरद्वारे आउंदे ने उदों लंबे लंबे चोले पा लैंदे ने लंबे लंबे कुर्ते पा वो सिख दी निशानी ये साबित करन लई कि महान सिख ने। अज तक इंग्लैंड की गल याद है उत्थे कहते होंगे ने भी ये संडे सिख है क्योंकि वो सिख जिहड़ा बनते ही संडे नूं ने एतवार नूं जो उन्हें गुरुद्वारे जाना होंदा है। तो इस तरह नहीं गुरु ने जीवन नूं भेख नहीं बनाया शब्द गुरबाणी पढ़ के वेख लो जीवन भेख नहीं। इसलिए आख्या है भी धर्म जिहड़ा है वो अंदरों मिलना है बाहरों नहीं हरी अंदरों मिलना बाहरों नहीं। इन्हें दो शब्दों में बिल्कुल नाल दे दो शब्दों में गुरु नानक पातशाह जी ने यह गल क्लीयर की है भरिया धर्म भी अंदरों पैदा कर ते हरी नूं भी अंदरों पैदा कर ताकि जीवन सफल हो जाए। इन्हें शब्दों नाल खिमा जा चुका फतेह बुलाओ वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु।